आप सभी को मेरा हार्दिक प्रणाम। जय श्री माता जी। जैसे ही मैं अभी वॉक के लिए निकलना ही चाह रही थी कि मैंने एक बहन का मैसेज देखा। यूँ ही मेरा हाथ चला गया कि कभी कभी व्हाट्सएप पे, मैसेंजर पे ऐसे चलते देख लेती हूँ, किसी का कोई क्वेश्चन तो नहीं आया होता है। तो वहाँ पे मैंने देखा कि एक बहन ने, जो कि लगभग 20 वर्षों से सहयोग कर रहे हैं, उनका मैसेज पड़ा था कि दीदी, किसी ने कहा कि आपका हृदय चक्र नहीं खुला है, इसीलिए सहस्रार पे वाइब्रेशंस आपको महसूस नहीं होते। मतलब जैसे कोई चीज़ घूमती हुई हो, वो शुरू में तो कभी हुआ, उसके बाद ये समाप्त हो गया। तो मैं क्या करूँ? उस पर किसी ने जवाब दिया कि आपका हृदय चक्र नहीं खुला है, उसको खोलिए तो वो ठीक होगा। जब मैंने उनसे पर्सनली कुछ बात करी, तब उन्होंने बताया कि नहीं, मैं तो इतने साल से सहयोग में हूँ, मुझे वाइब्रेशंस भी आते हैं, मैं सेंटर भी जाया करती हूँ, लेकिन कभी कभी मुझे घूमता महसूस नहीं होता है। मैंने उनसे वही बोला, बहन, जब हम लोग बिल्कुल सहज हो जाते हैं, जब हमारे नाड़ियों चक्रों में अवरोध नहीं होता है, तो माँ कुंडलिनी सहज ही ऊपर चली जाती हैं, वाइब्रेशन महसूस होने लगते हैं, हम निर्मल सहज हो जाते हैं, हमारा ध्यान सहज में लग जाता है बिना किसी प्रयास के। तो आप समझिए, आपकी स्थिति बहुत अच्छी है। जो घूमता महसूस होता है, जो घर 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 महसूस करेगा, जो किसी पे जो पैल्पिटेशन होता है वो अगर महसूस होता है, तो ये सब जो थ्रोम्बिक बोलते हैं, थ्रोबिंग, वो महसूस होता है, तो फिर आप समझिए कि वहाँ पे कुछ ना कुछ ब्लॉकेज हैं, कोई ना कोई रुकावट है। जहाँ पे कुछ नहीं है, आप सहज में ध्यान में चले जाते हैं, तो आपको कोई रुकावट नहीं है। तो ये तो वो चीज़ हो गई। और लेकिन मुझे ये नहीं समझ में आया, जब उनका ये प्रश्न आया कि मेरा हृदय चक्र कैसे खुले, कैसे खुलता है, तो मैं इसका क्या जवाब दे सकती हूँ? हृदय आपका है, आप चाहे जितना खोल सकते हैं। ये अनाहत क्षेत्र है, अनाहत जिसकी कोई सीमा नहीं होती है, अनाहत। इसमें ऐसे साउंड होते हैं जो बाहर से सुनाई नहीं पड़ते हैं, लेकिन जब आप स्टेथोस्कोप लगा लें, आला लगा लें और उसको कान में लगाएं, तो आपको जैसे बादलों की गड़गड़ाहट होती है ना, वैसे ही ब्लड सर्कुलेशन की आवाज़ सुनाई पड़ती है। तो बाहर से तो हम लोग कुछ नहीं कर सकते। अब करना क्या चाहिए हृदय खोलने के लिए? तो वो तो सिर्फ प्रेम शक्ति से खुलता है, और ये सबको पता है। अगर ये प्रश्न आया है तो मैं इसलिए बोल रही हूँ कि मैं अचंभित हूँ कि एक सहयोगी ये प्रश्न पूछ सकता है कि हृदय कैसे खुलता है। तो हृदय खोलने के लिए तो हमारा अपना ध्यान है, हमारी अपनी पवित्रता है, और जिसको हम कहते हैं कि हम अपने स्वाधिष्ठान चक्र पे षड्रूपों से जो दूर होने की कोशिश करते हैं, हम प्रयास करते हैं। उसके बाद हमारी नाभि आती है। जब नाभि पे हम थोड़ा डिटैच होना शुरू करते हैं, मतलब अगर हम किसी को प्यार दे रहे हैं, तो हम बहुत ज़्यादा ममत्व में तो नहीं हैं। ममत्व का मतलब हो जाता है कि हम किसी की पार्शियलिटी करने लगें। अगर कोई गलत भी है, सिर्फ ये कहने को कि वो मेरा अपना है, इसलिए हम गलत लोगों का साथ दे दें, तो ये हमारी उन्नति नहीं है और ये प्रोग्रेस नहीं है। इससे हृदय नहीं खुलता है। हम जितने भी अपने लाइफ में छोटी छोटी गलतियां करेंगे, हमारा हृदय बाधित होता जाता है, क्योंकि हम लोग शरीर में हैं, लेकिन मैं जो होता है, जो अहम होता है, वो आत्मा होती है। और जब हम उस आत्मा को प्राप्त करते हैं, हम उस पर जब ध्यान लगाते हैं, तो ये बहुत सारी चीज़ें हमसे अपने आप कटने लगती हैं। दूसरा, हमारा हृदय विशाल होता है। हमारी जो प्रेम की जो उत्पत्ति होती है, वो नाभि से ही होती है। नाभि में हमने घर द्वार खोजा, भोजन खोजा, रिलेशंस खोजे, हमने सब कुछ, अपना घर, हमने कार, सब कुछ हमने ढूंढ लिया, प्राप्त किया या नहीं किया, पर हम उसके लिए प्रयासरत हैं। इन सब के बाद एक बचता है जो प्रेम, जो संबंधों में आता है। तो शुरू में जब संबंध होते हैं, तो देखिए उसमें कितना प्रेम होता है। मान लीजिए माता पिता का संबंध बच्चे से होता है, लेकिन आप देखिए ना, जैसे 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 हम बड़े होते जाते हैं, इस संबंध में थोड़ी सी वो दूरी शारीरिक जो हमारा जो बढ़ जाता है ना, या हम, और जितना हम समाज के निकट आते जाते हैं, तो क्या वो बच्चे जैसा ही प्रेम रह जाता है? वो नहीं रहता है। समझदारी दोनों तरफ की ज़रूरत होती है, ठीक है। लेकिन हम उस ममत्व से धीरे धीरे, देखिए आप आए दिन कहानियाँ सुन रहे हैं कि कोई वृद्धाश्रम भेजा जा रहा है, कोई कहीं भेजा जा रहा है। इसका मतलब है कि ये जो चीज़ें हैं, वो थोड़ी दूर हमको ले जाती हैं, हमारे संबंध धीरे धीरे वीक पड़ने लगते हैं। लेकिन अगर हम आत्मा से प्रेम कर रहे हैं, आत्मा से अपनी जिम्मेदारी निभा रहे हैं, इन सब की ज़रूरत नहीं होती है। तो मैं यही कहना चाहती हूँ कि जो प्रेम है, वो नाभि से ही उपजता है। आपके नाभि में संतुष्टि है,
आपकी नाभि में निस्वार्थता है। आप जो कुछ समाज को दे रहे हो, परिवार को दे रहे हो, उसमें आपने कोई एक्सपेक्टेशन नहीं किया, बाकी तो प्रभु ही करते हैं। तो ये हमारा एक प्रेम है जो हमको बढ़ाना है, जो हमको बार बार प्रार्थना करनी है। अब अपने हृदय में आकर के, हे परमपिता परमेश्वर, अपने बाईं तरफ आकर के थोड़ी देर हाथ रख करके अपने हृदय पे बायां हाथ खोलें। हम सब सहयोगी हैं, तो हम शिव माता जी को अपने समक्ष रखते हैं। हे आदि देवी, हे आदि भवानी, मेरे हृदय को प्रेम से भर दीजिए। शिव जी में बहुत प्रेम है। शिव जी बड़े कल्याणकारी हैं। शिव जी इसीलिए भोले हैं कि उनके अंदर वह निर्मलता है जो बहुत जल्दी लोगों को क्षमा कर देती है। तो इस तरह से हमको प्रार्थना करनी चाहिए। थोड़ी देर हमको चुपचाप बैठना चाहिए कि मैं शुद्ध आत्मा हूँ, मैं शुद्ध आत्मा हूँ, मैं शुद्ध आत्मा हूँ। जब हम इस तरह की बातें करते रहते हैं, तब जा कर के हमारे हृदय पर प्रस्फुटित होता है। जब प्रस्फुटित होगा तो हम ये देखेंगे कि अगर मैं आत्मा हूँ तो क्या वो मेरी मर्यादा मेरे साथ है, मर्यादा हमारे हृदय में स्थापित है। तो आइए दाहिना हाथ जब हम खोलते हैं, वो दाहिना हाथ खोल के जब हम अपने रखते हैं, बायां हाथ को अपने दाहिनी तरफ अपने हृदय पे, मुझे उल्टा आप देख पा रहे होंगे, लेकिन मैंने अपना हाथ अपने दाहिने हृदय पे रखा है। यहाँ पे भी हम आँख बंद करके हम यही प्रार्थना करते हैं, हे परमपिता परमेश्वर, मुझ में अपनी मर्यादा स्थापित कीजिए। पूरे जगत को आप देखते हैं, पूरे जगत की मर्यादा आप ही हैं, तो मुझ पर भी कृपा करें और यह मर्यादा मुझ में बनाए रखें कि मैं कहीं अतिरेक में नहीं जाऊं, मैं कहीं बहुत रिएक्शन ना दूं, मैं अपना किसी पर इतना क्रोध ना दूं, किसी को पीड़ा ना पहुंचाऊं। जब हम ये अपनी भगवती से मांगते हैं, भगवान से मांगते हैं, आप जिस भी स्वरूप में ईश्वर को याद कर रहे हैं, आप उनसे मांगते हैं तो ये चीज़ें मिलती हैं। जब मिलती हैं ना तो हृदय खुलता है, क्योंकि जब आप सबको प्रेम देना शुरू करते हैं, आप समाज को प्रेम दीजिए, आप पशु पक्षियों को प्रेम दीजिए, आप घास फूस को प्रेम दीजिए, आप वनस्पति को प्रेम दीजिए। जब आप ये प्रेम देने लगते हैं ना तो क्या होता है, ये हृदय खुलता है, तो आप पूरे संसार को प्यार करने लगते हैं। हमारा है क्या यहाँ पे? कुछ भी नहीं, लेकिन जो संबंध हम बना सकते हैं प्रेम का, वो हमको बना लेना चाहिए। और यह विश्वास है कि जब आपका चैतन्य बढ़ता है तो उस चैतन्य को पूछिए कि हमको कहाँ देना है, किधर देना चाहिए, तो हमको चैतन्य देने आना चाहिए। ठीक है, तो चैतन्य को दीजिए। जैसे हम लोग कभी कभी क्या करते हैं ना, जैसे हम लोग घास पर बैठे हैं, है ना, या बैठते थे, जब अभ्यास शुरू करते थे तो यही करते थे, घास पर बैठे हैं, चुपचाप बैठे हैं। और मैंने पहले भी वीडियो में बनाया है कि पेड़ पौधों को वाइब्रेशन देते थे। एक तृण को भी, एक तृण जो घास दूब है, आप उस पर भी अपने हाथ को ऐसे रख देंगे तो धीरे धीरे वो आपका जो चेतन होगा उसको महसूस होने लगता है और एक संबंध बन जाता है। मैं तो बोलती हूँ, अगर आप मुझे सुन रहे हो तो मुझे जवाब दे दीजिए, और वो जवाब देते हैं। किसी वृक्ष से बोलती हूँ, किसी भी हब से, शब्द से, तो वो जवाब देने लगते हैं। मैं वायु देवता से बोलती हूँ कि आप मुझे सुन रहे हैं, वो तुरंत जवाब देने लगते हैं। तो ये कनेक्शन है हृदय के विस्तार का, ये हृदय आकाश है। इसको सिवाय प्रेम के नहीं बढ़ाया जा सकता है। और प्रेम भी जब जो निर्वाज्य होता है, जिसमें आप ये ना समझें कि इसमें कोई एक्सपेक्टेशन नहीं होगी, हम उसको देंगे तो वो मुझको देगा, हम उसको 1 रुपये देंगे तो मुझे 10 रुपये देगा, ये एक्सपेक्टेशंस हैं। इससे परे होकर के जब हम कोई कार्य करते हैं, किसी के लिए करते हैं, तब जा कर के हमारा हृदय खुलता है। ठीक है, तो ये हृदय खुलने की बात हो गई। और जब हृदय खुलता है ना तो सच में आपका जो रुद्र है ना वो प्रसन्न होने लगता है। हृदय से ही रुद्र प्रसन्न होते हैं। ये हमारे जो 11 रुद्र होते हैं वो हृदय से ही प्रसन्न होते हैं। जैसे जैसे आपका हृदय आकाश विस्तृत होता जाता है, इस अनंत में चला जाता है। कहते हैं ना, श्रीमाता ने बताया कि हृदय और सहस्त्रार एक ही है, एक लपटप यहाँ है तो एक लपटप यहाँ पर है, तो इस लपटप में एक एकाकारिता बन जाती है। हमें कुछ सोचना ही नहीं है, हम एकदम वर्तमान में आ जाते हैं, अपने निर्मल प्रेम की स्थिति में आ जाते हैं, तो आपका कार्य भी सिद्ध होता है, आप प्रेम में भी बैठे हुए हो। ठीक है, तो मैं देख रही हूँ कि चश्मे पे बड़ी तेज आकृति आ रही है। तो कहने का मतलब ये है कि बहन, आप इतने समय से सहयोग में हैं, बिना प्रेम के आपको ये चैतन्य मिला ही नहीं होगा। अब किसी दूसरे के कहने पे जाइए ही मत। बिना प्रेम के हमें हमारे हाथों में चैतन्य आएगा नहीं, और वह निर्मल प्रेम है। जिन्होंने सहस्रार खोला,
जिन्होंने एक एक चक्रों को खोल दिया, माँ कुंडलिनी शक्ति को जगा करके, वह प्रेम से हुआ, प्रेम से मेरे शरीर में फैला। ठीक है, इस सेंट्रल नर्वस सिस्टम से हमारी पूरी पेरीफेरी पर फैल गया, एक एक नसों नाड़ियों में बोध हो गया, तो प्रेम से ही हुआ। आप क्यों सोचते हो कि आपका हृदय नहीं खुला है? अगर आपके हृदय में किसी के प्रति करुणा नहीं है तो मानिए कि हृदय नहीं खुला। जितना हाहाकार मचा है, आंखें नम हो जा रही हैं, हम मुख दर्शन की भांति सब देखने लग रहे हैं, तो क्या हृदय द्रवित नहीं हो रहा है? तो फिर प्रेम ही तो है। हम पूरी दुनिया में अकेले भी रह के क्या कर लेंगे? तो पूरी दुनिया का साथ हमारा साथ है। हमारे लोग हैं, अगर वो अच्छे हैं, हमें समझते हैं, हमको प्रभु से बस यही प्रार्थना करनी चाहिए, हमें हमारे इर्द गिर्द अच्छे लोगों को रखिए। हम उनको प्रेम कर सकते हैं, वो हमको प्रेम करें, और जिसमें दुष्टता हो, कुटिलता हो, कटुता हो, वो दूर ही चला जाए, और वो दूर चला जाता है, ये भी प्रभु प्रेम है। मैं विश्वास करती हूँ कि आपके भीतर निर्मल प्रेम है, क्योंकि जिस सहजता से आपने उस बहन का प्रश्न मेरे समक्ष रख दिया, क्योंकि मैंने उसको पढ़ा कि आपके हृदय में प्रेम नहीं है, प्रेम डालिए। प्रेम नहीं, आप अपने ध्यान की गहराई में जाएं, वही हृदय है, हृदय में उतरें। सिर्फ प्रेम मांगते हैं हम मांगते रहते हैं, क्षमाते जी हमें प्रेम दीजिए, सारी दुनिया के प्रति, समाज के प्रति, वसुधैव कुटुंबकम, तभी तो होगा। हम एक एक चीज़ के लिए ना लड़ें, हम जाति के लिए ना लड़ें, हम इस धर्म के लिए ना लड़ें, हम इस बच्चे के लिए, उस बच्चे के लिए ना लड़ें। ये सारी चीज़ें देखिए ना, जैसे मैंने ये बात बोली ना, मेरे चारों ओर प्रकाश छा गया। निसंदेह ये सारी लाइटनिंग है, लेकिन वो प्रकाश आया। तो ये जो संकेत होते हैं, ये सच है, ये सच है। ठीक है, तो आप बहुत प्यार से रहिए, सबको प्रेम दीजिए। जो लोग प्रेम लेने लायक होंगे वो आपसे प्रेम ले लेंगे, जो लेने लायक नहीं होंगे वो आपसे छिटक कर दूर चले जाएंगे। इस परवाह करने की ज़रूरत नहीं है। इस जगत में बड़े बड़े हम लोगों को माया स्वरूप दिखते हैं, तो श्री माता जी ने कहा है कि अब आप उसको एक साक्षी स्वरूप में देखना शुरू कर दीजिए। आपके हृदय में प्रेम है, मैं जानती हूँ कि आपके हृदय में प्रेम है। जय श्री माता जी।